बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवाएं। मेरा नाम शाहवेद और ये मेरा दूसरा टाइपिंग है। दूसरा टेस्ट है। शाहवेद, एक सवाल आपसे पूछना है, आप हमें ये बता दें कि माउस को किसने इन्वेंट किया? डॉगलेस इंग्लिश। डॉगलेस इंगलबर्ट। शाबाश, ठीक है जी, टाइप करना शुरू करें। वेरी गुड। शाहवेद, इसके बाद और कौन बच्चा है? चले बस बैठ जाए बेटा, फिर आपका भी टेस्ट इसके बाद है। शाहवेद, स्कोर है बेटा 42 स्कोर है बेटा। 40 से ज़्यादा, 50 से कम, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।